गाइस आज के इस मिनी व्लॉग की शुरुआत बीच रास्ते से हो रही है। जहाँ थोड़ा रास्ता एनएच वाली फीलिंग लेने के बाद इस ऑफ रोड में से गुजरते हुए हम पहुंच जाते हैं अपनी एक साइड पर, जहाँ हमें ये कार इस ड्रेन में फंसी हुई दिखाई पड़ती है। तो फिर सस्ते कंडक्टर की तरह से निकालने के बाद हमारी नजर इन पेड़ों में से गुजरती हुई लाइन पर पड़ जाती है। तो फिर इन पेड़ों की ब्रांचिंग करते हुए इस लाइन को चकाचक कर देते हैं। अब चाय के 2 घूंट लगाने के बाद हम पहुँच जाते हैं बिलई माता मंदिर के प्रांगण में, जहाँ माता के दर्शन करने के बाद यहाँ आज से शुरू हो रहे मेले में सांस्कृतिक संध्या के प्रोग्राम का आनंद लेते हैं। अगर वीडियो अच्छे लगे तो लाइक और चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करें।